दोस्तों, आज हम लोग एजुकेशन ऑफ नेचर का सेकंड पार्ट देखेंगे, जो विलियम वर्ड्सवर्थ द्वारा कंपोज किया गया, जिन्हें पोएट ऑफ लव, पोएट ऑफ नेचर के नाम से भी जाना जाता है। आज हम एजुकेशन ऑफ नेचर के सेकंड पार्ट को देखेंगे। सॉरी, चैप्टर नहीं, पार्ट। द फ्लोटिंग क्लाउड्स देयर स्टेट शैल लेंड टू हर, फॉर हर द बिलो बेंड, नॉर शैल सी फेल टू सी even in the motion of the storm, grace that shall mold the maidens for by silent sympathy. The floating clouds, चलते हुए बादल, their state shall lend, lend माने आगे बढ़ना, state माने गत स्थिति, to her, for her the willow, willow एक वृक्ष होता है, bend means झुकना होता है, सनार सेल सी फेल माने असफल होना, टू सी यानी देखने में असफल होना, अर्थात किसी वस्तु में चूक जाना। इवन इन द मोशन माने गति होता है, ऑफ द स्टोर्म तूफान, स्टोर्म मीन्स तूफान होता है, ग्रेस शानदार ढंग से, मूड माने आकार देना, द मेडन्स फॉर कुंवारेपन को, बाय साइलेंट सिंपैथी, साइलेंट शांत, सिंपैथी सहानुभूति। The floating clouds their state shall lend, the floating clouds चलते हुए बादल, their state shall lend उसे चलना सिखाएंगे। अर्थात प्रकृति कहती है कि चलते हुए बादल उसे चलना सिखाएंगे, यानी कि जब लूसी बादल को चलते हुए देखेगी तो वो भी चलना सीखेगी। टू हर, फॉर हर द बिलो बेंड, और बिलो नामक वृक्ष जो झुकती रहती है, बिलो नामक वृक्ष से वह झुकना सीखेगी, अर्थात बिलो नामक वृक्ष से वह विनम्रता को सीखेगी। नार सेल सी फेल टू सी इवन द मोशंस ऑफ स्टोर्म, वह तूफानों के गति को भी देखने में कभी असफल नहीं होगी, अर्थात तूफानों के गति को हमेशा ध्यान से वह देखेगी, वह उसे देखने से कभी चूकेगी नहीं। जो तूफानों की गति शानदार ढंग से कुंवारियों के कुंवारेपन को एक नया आकार देते हैं, जो कुंवारियों के कुंवारेपन को एक नया आकार देते हैं, अर्थात उसके कुंवारेपन को विकसित करेंगे। बाई साइलेंट एंड सिंपैथी, बड़े शांत और सहानुभूति ढंग से। फिर से देख लीजिएगा। द फ्लोटिंग क्लाउड देयर स्टेट साइलेंट, चलते हुए बादल से वह चलना सीखेगी, अर्थात चलते हुए बादल उसे चलना सिखाएंगे। टू हर, फॉर हर द बिलो बेंड, और बिलो वृक्ष से वह विनम्रता सीखेगी, बिलो वृक्ष से वह झुकना सीखेगी। नार सेल सी फेल टू सी इवन द मोशन ऑफ द स्टोर्म, तो वह तूफानों की तेज गति को देखने में कभी असफल नहीं होगी। ग्रेस दैट शैल मूड द मेडन्स फॉर बाय साइलेंट सिंपैथी, जो कुंवारियों के आकार को शांत और सहानुभूति के साथ विकसित करेगी। द स्टार्स ऑफ मिडनाइट शैल बी डियर टू हर, एंड शी शैल लीन हर ईयर इन मेनी सीक्रेट प्लेस where rivulets dance their wayward round, and beauty born of murmuring sound shall pass into her face. Stars of midnight, आधी रात के तारे, dear प्री, shall lean means निहित होना, लगा देना, her ear कान, secret place रहस्यमय स्थान, rivulets छोटी छोटी नदियाँ, wayward round चारों तरफ बहती हुई, beauty सौंदर्य, born उत्पन्न करना, murmuring sound कल की ध्वनि, सेल पास गुजरना, इनटू हर फेस चेहरा। द स्टार्स ऑफ मिडनाइट शैल बी डियर, आधी रात के तारे उसे बहुत प्रिय होंगे, आधी रात के जो तारे निकलेंगे उसे बहुत अच्छे लगेंगे। एंड सी शैल लीन हर ईयर, और वह अपने कानों को खोल देगी, अपने कानों को लगा देगी। इन मेनी सीक्रेट प्लेस, प्रकृति के
कई रहस्यमय स्थानों के बारे में जानने के लिए, प्रकृति के कई रहस्यमय स्थानों के बारे में सीखने के लिए, जानने के लिए वह अपने कानों को लगा देगी या अपने कानों को खोल देगी। वेयर रिवल्यूट्स डांस देयर वेवर्ड राउंड, और वह छोटी छोटी नदियों के जो नृत्य करती हुई आगे की ओर बहती रहती हैं, और वह उस स्थान को भी देखेगी जहाँ छोटी छोटी नदियाँ नृत्य करते हुए आगे की ओर बढ़ती रहती हैं। एंड ब्यूटी बोर्न ऑफ मर्मरिंग साउंड, और उन नदियों से कल कल की ध्वनि, कल कल की सुंदर ध्वनि उत्पन्न होती है। कल कल की ध्वनि, कल कल की सुंदर ध्वनि उत्पन्न होती है, जो उसके चेहरे के पास से गुजरेगी, अर्थात जो उसके सामने से गुजरेगी और उसके सौंदर्य को बढ़ाएगी। फिर से देख लीजिए। द स्टार्स ऑफ मिड नाइट शैल बी डियर, आधी रात के तारे उसे बहुत अच्छे लगेंगे, बहुत ही प्रिय होंगे। एंड सी शैल लीन हर ईयर इन मेनी सीक्रेट प्लेस, और वह अपने कानों को प्रकृति के कई रहस्यमय स्थानों के बारे में जानने के लिए लगा देगी। वेयर, जहाँ रिवल्यूट्स छोटी छोटी नदियाँ डांस नृत्य करते हुए देयर वेवर्ड राउंड आगे की ओर बढ़ती रहती हैं। एंड ब्यूटी बोर्न ऑफ मर्मरिंग साउंड, और कल कल की सुंदर ध्वनि को उत्पन्न करती रहती हैं। शैल पास इनटू हर फेस, जब वह नदियाँ सुंदर ध्वनि करते हुए इसके पास से गुजरेगी तो उसके चेहरे को सौंदर्य बनाएगी। एंड बिटल फीलिंग ऑफ डिलाइट शैल रियर हर फार्म टू स्टेटली हाइट, हर वर्जिन bosom swell, such thought to Lucy I will give, while she and I together live here in this happy tale. विटल मीन्स होता है जीवनदायी धारा, जीवनदायी, फीलिंग्स भावना, डिलाइट आनंद खुशी, सेल रियर हर रियर आकार देना, स्टेटली सीधे, हाइट ऊंचाई, वर्जिन कौमार्य अवस्था, बूजम वक्षस्थल, स्वेल मान होता है फूलना या उभरना, सच थॉट्स ऐसे विचार, टू लूसी आई विल गिव, व्हाइल सी एंड आई टुगेदर, टुगेदर एक साथ, लिव रहना, इन दिस हैप्पी हैप्पी प्रसन्न डेल घाटी। एंड बिटल फीलिंग्स ऑफ डिलाइट शैल रियर हर फार्म टू स्टेटली हाइट, प्रकृति कहती है कि और आनंद की जीवनदायी धारा, और आनंद की जीवनदायी धारा शैल रियर हर फार्म टू स्टेटली हाइट, उसके शरीर को प्रभावशाली आकार प्रदान करेंगे। आनंद की जीवनदायी धारा उसके शरीर को प्रभावशाली आकार प्रदान करेंगे। हर वर्जिन, उसका कौमारी भुजम वक्षस्थल स्वेल उभरेगा, और उसका जो कौमारी वक्षस्थल है वह उभरेगा, अर्थात वह यौवन में विकसित होगी या वह यौवन में विकास करेगी। सच थॉट्स टू लूसी आई विल गिव, ऐसे विचार मैं लूसी को प्रदान करूंगी, यानी कि प्रकृति कहती है कि मैं लूसी को ऐसे विचार प्रदान करूंगी। वाइल सी एंड आई टुगेदर लिव हियर इन दिस हैप्पी डे, जब वह और मैं एक साथ इस प्रसन्न मैं घाटी में रहूंगी। मैं प्रकृति कहती है कि मैं लूसी को ऐसे विचार प्रदान करूंगी, ऐसे विचार दूंगी जब मैं और वह एक साथ इस प्रसन्न में घाटी में रहेगी। रिस्पेक्ट, तब प्रकृति बोली, द वर्क वाज डन, द वर्क कार्य, वाज डन पूरा हो गया, यानी कि उसके शिक्षण का कार्य, उसको शिक्षित करने का कार्य पूरा हो गया, कंप्लीट हो गया है। हाउ सून, कितनी जल्दी, माई लूसीज, मेरी लूसी की रेस दौड़, वाज रन खत्म हो गई, कितनी जल्दी मेरे लूसी की ज़िंदगी समाप्त हो गई, ज़िंदगी की दौड़ खत्म हो गई। सी डाइट, वह मर गई। एंड लेफ्ट टू मी, और मुझे अकेला छोड़ दी, और मुझे अकेला
छोड़ दी। दिस हीथ दिस काम एंड क्वाइट सीन, इस बंजर शांत और निरीह वातावरण में, क्वाइट सीन निरीह या निर्जन वातावरण में, इस बंजर इस शांत और निरीह वातावरण में, द मेमोरी ऑफ व्हाट हैज़ बीन, अब प्रकृति के पास केवल उसकी याद ही रह गई है, एंड नेवर मोर विल बी, और जो कभी समाप्त नहीं होगी, जो कभी जाएगी नहीं। फिर से देख लीजिए, दस नेचर स्पेक, तब प्रकृति बोलती है, द वर्क वाज डन, लूसी को शिक्षित करने का कार्य पूरा हो गया, समाप्त हो गया। हाउ सून माई लूसीज रेस वाज रन, और कितना जल्दी मेरी लूसी की जिंदगी खत्म हो गई, जीवन समाप्त हो गया। सी डाइड, वह मर गई, एंड लेफ्ट टू मी, और मुझे अकेला छोड़ दी। दिस हीथ दिस काम एंड क्वाइट सीन, इस निर्जन शांत और निरीह वातावरण में, द मेमोरी ऑफ व्हाट हैज़ बीन, उसकी जो याद मेरे पास है, उसकी जो यादें हैं मेरे पास, एंड नेवर मोर विल बी, वो कभी समाप्त नहीं होगी। दैट्स ऑल।